पेट्रोल पेट्रोल आते भाई इसकी जो है ना सीट उतार दी है, देखें जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आप सब शामिल मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो जी आज हम आए हुए हैं दौलताला। तो आज जो है ना मोटरसाइकिल का कुछ काम करवाना है। तो अभी जो है हमारा कज़न है हमाद, उसकी इधर दुकान है, तो उस तरफ आए हुए हैं। तो ज़रा उससे पूछना है कि कौन सा जो बंदा है उसके पास जाएँ और ये मोटरसाइकिल वाला काम है ये फिट हो जाए। तो वो सभी बात है। तो आपको ये दुकान है, ये इसके साथ वाली दुकान है, इसका करवाता हूँ टूर। फुल आपको देते हैं ना। ये मैं बैठा हुआ हूँ काउंटर में, ये इस तरफ है जी। पैसे और जगह किधर गई, पैसे और जगह नहीं रखी हुई इन्होंने। ये देखें जी, ये आ रही आ रहे हैं इधर, ठीक है। और इस तरफ जो है ना, इस तरफ ये कोई डेकोरेशन का जो है ना सिस्टम है, ठीक है। ये देखें, ये डेकोरेशन का सामान वगैरह। उस तरफ है ना दुकान वो वाली, वो मेरा एक दोस्त है 9th क्लास का, ठीक है। तो ये उसके अब्बू की दुकान है, मतलब कि वो भी ना उसकी शायद आपको फ़ोटो यहाँ पे नज़र आ रही हो, ये जो लगी हुई है नीले कपड़ों वाली, ये उसकी दुकान है, ठीक है जी। तो ये बैठे हुए हैं पीको वाले भाई। दुकान जो है वो ये है, हारों की दुकान है सिर्फ, ठीक है। है ना हमाद भाई की दुकान है जी। यहाँ पे हमाद भाई का चक्कर वगैरह जो होता है ना इधर होता है, तो ये दे सकते हैं, ठीक है जी। ये शूज़ वगैरह आप देखें, इसका जो है ना एक तो ये आप देखें, ये चीज़ जो है ना ये ख़राब हुई हुई है, ठीक है जी। और चैन थोड़ा सा जो है ना मसला कर रहा है, चैन जो है, ठीक है, चैन भी एक ठीक करवाना है। दूसरा ये वाला जो है शीशा है ना, ये वाला ये ख़राब हुआ है, ये बल्कि यहाँ से टूटा हुआ है, ये भी नया लगवाना है। और मोटरसाइकिल की थोड़ी सी सर्विस और ट्यूनिंग वगैरह जो है ना करवानी है। तो ये मोटरसाइकिल है, ये वाली दुकान है जहाँ पे हमाद होता है, तो ये इस तरफ दुकान है। और ये एक और भाई है, ये उनकी दुकान है। होंडा वो वहाँ खड़ा है, ठीक है जी, ये भी होंडा ही है। तो ये कुछ दुकान है, अभी यहाँ से छोटा मोटा जो काम है ना वो करवा लेते हैं, ठीक है। ये जो है ना बैटरी ये भी चार्ज होगी। इसकी जो है ना सीट उतार दी है, देखें क्या सवाल हुआ है।
हो गया है। तो सभी शायद पेट्रोल का जो है ना मतलब पेट्रोल उधर, उसके बाद घर वापस। तो आज बड़ा काम करवाया थी, 2 काम और हैं, तो वो शायद शाम को इंशाल्लाह जो है ना जाएंगे। दस को आज काफ़ी बड़ा होने वाला है, 15-16 मिनट का इंशाल्लाह जो है ना देखते हैं। चले गए तो ठीक है, अगर ना गए तो फिर यहाँ से ही क्लोजिंग हो जाएगी। ठीक है जी, चलते हैं। नहीं इसका कौन आता है सर? बाबूरी बाबूरी यही सुनाई मेहमान आए, उसका बंदे आए सन के बैठ पेट्रोल पेट्रोल आंदे ही ते आंदी आ हैं इधर लाइट के लिए दोबारा रोहताला, तभी आपको दिखाते हैं। लाइट भी लगने वाली है तो बड़ा ज़बरदस्त आपको दिखाते हैं। दुकान है भाई की, ठीक है, इस तरह वाली लाइट है, ये लगवाएंगे आज। ये जो है ना, ये वाला, ये बड़ी नई चीज़ आई हुई है ये वाली। ये जो है, ये समझ लें कि जो गाड़ियों में एक था ना वो अलार्म सा, वो अब आ गया। तो बड़ी ज़बरदस्त है, ये भी 22 रुपये की कीमत है। पेपर शीट चार्ज करवाना लाइट बच गया, हम तो चमक खत्म हो गया तब पहले। टाइम निकाला है कि मैं आपको दिखाऊंगा जो हमने काम करवाया है मोटरसाइकिल के ऊपर। तो चलता हूँ, आपको अभी दिखाता हूँ। और बड़ा ही अमेजिंग लाइट लगाई है हमने, आपको मैं दिखाता हूँ। ये अंदर है, ऑन करते हैं, बल्कि ऑन ही है। तो ये जी अभी जो उसकी अपनी लाइट थी ये ऑन हुई है, और अभी ये वाली लाइट ऑन करते हैं जी। ये देखिए, ठीक है जी, देखिए ये हो गया जी। एक जो है ना ये लगी हुई है लाइट, और एक इस तरफ लगी है ये वाली, ये 2 हो गई हैं। और तेल शेल वाला भी सारा काम किया है। और ये देखिए, आप देख रहे हैं